हेलो गाइस, वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। अभी हम लोग जा रहे हैं, हमारे इधर हो रही है राम कथा। तो अभी हम लोग जा रहे थे यहाँ पे फूल बांटने के लिए। ये फूल लेके आए, अभी हम सबको, हमारे इधर रैली निकलेगी राम कथा की। तो अभी आपको पूरी राम कथा की रैली का व्यू बताएंगे। कलश यात्रा है आज हमारे इधर। तो अभी हम जा रहे थे फूल बांटने। हाँ, तो अभी हम आ चुके हैं यहाँ पे फूल बांट। तो हेलो गाइस, अभी हमने बांट दिए फूल। अभी हम जा रहे हैं, अभी आपको पूरा रैली का व्यू बताएंगे। ये कलश यात्रा निकल रही है शिव मंदिर से होते हुए, ये अपना संतोषी माता मंदिर ग्राउंड। ये है प्राचीन शिव मंदिर, जहाँ से श्री राम कथा की रैली चालू होने वाली है। आज कलश यात्रा है यहाँ पे। ये देखो, ये डीजे वीजे खड़े हुए हैं, पुलिस आ चुकी है इतनी सारी। अभी गुरुजी भी आने वाले हैं।